नमस्कार दोस्तों। आज हम पढ़ने वाले हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों, दामोदर घाटी घाटी परियोजना स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। तो दामोदर घाटी परियोजना स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। इस परियोजना को अमेरिका की टेनेसी, कौन सी दोस्तों, ये आपको याद रखना, टेनेसी योजना के मॉडल के आधार पर बनाया गया था। और दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। तो बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? दामोदर नदी को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों। और दामोदर नदी घाटी परियोजना स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। और इस परियोजना कहाँ, किस जगह का मॉडल लिया गया है? तो अमेरिका की टेनेसी योजना के मॉडल पर आधारित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, पंजाब में सतलज नदी पर स्थित भाखड़ा नागल बांध परियोजना। पंजाब में सतलज नदी पर स्थित भाखड़ा नागल बांध परियोजना भारत की सबसे बड़ी परियोजना। तो भारत की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? भाखड़ा नागल बांध परियोजना। किस नदी पर बना है दोस्तों? तो सतलज नदी पर बनाया गया है। भूकंपीय क्षेत्र में स्थित यह विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। तो विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। ठीक है दोस्तों। इसकी सहायक सहायक नदियां नदी देखिए दोस्तों, इसकी सहायक इंदिरा गांधी परियोजना के तहत राजस्थान तक इंदिरा नहर का विकास किया गया है, जो भारत की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यह है दोस्तों कि बिहार का शोक माने जाने वाली कोसी नदी पर, बिहार का शोक माने जाने वाली कोसी नदी पर भारत व नेपाल की संयुक्त परियोजना कोसी परियोजना स्थित है। तो कोसी परियोजना दोस्तों भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है हीराकुंड बांध उड़ीसा व छत्तीसगढ़ की सीमा पर महानदी पर बना भारत का सबसे लंबा बांध है। और बांध की लंबाई कितनी है दोस्तों? 4.8 किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट है पाराम्बीकुलम परियोजना केरल की 8 छोटी छोटी नदियों पर स्थित है। तो पाराम्बीकुलम परियोजना केरल की 8 छोटी छोटी नदियों पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों शरावती परियोजना शरावती नदी पर कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो शरावती परियोजना किस नदी पर है दोस्तों? शरावती नदी पर। किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों पूर्णा नदी पर महाराष्ट्र में स्थित है। तो पूर्णा परियोजना किस नदी पर है दोस्तों? पूर्णा नदी पर। और कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट है बरगी परियोजना बरगी नदी पर बना हुआ है और मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट है गिरना परियोजना तो गिरना परियोजना दोस्तों गिरना नदी पर है और महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। तो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों पनामा परियोजना दोस्तों पनामा नदी पर बना हुआ है और गुजरात राज्य में स्थित है। अगला है दोस्तों कंसाबती परियोजना कंसावती नदी पर बना है और यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों घाट प्रभा परियोजना हिडकल परियोजना घाट प्रभा परियोजना और हिडकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर कर्नाटक में स्थित है। अगला पॉइंट है दोस्तों रामगंगा परियोजना रामगंगा नदी पर उत्तर प्रदेश में स्थित है। रामगंगा परियोजना
रामगंगा नदी पर बना है और किस राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश राज्य में है। ठीक है दोस्तों। अगला पॉइंट है दोस्तों, कोयना परियोजना। कोयना परियोजना कोयना नदी पर है और महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है कुंडा परियोजना। कुंडा परियोजना जो है कुंडा नदी पर बना है और यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तुंगभद्रा परियोजना। तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर बना हुआ है और आंध्र प्रदेश व कर्नाटक की संयुक्त परियोजना है। ठीक है दोस्तों, तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर बना हुआ है और आंध्र प्रदेश और कर्नाटक की संयुक्त परियोजना है। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है मयूराक्षी परियोजना। मयूराक्षी परियोजना जो है मयूराक्षी नदी पर बना हुआ है, यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों गंडक परियोजना। गंडक नदी पर बना हुआ है और बिहार व नेपाल की संयुक्त परियोजना है। गंडक नदी पर बना हुआ है गंडक परियोजना और बिहार और नेपाल की संयुक्त परियोजना है।